मनीषा पाटिल है। इसको स्लिप डिस्क का प्रॉब्लम था। पिछले 3-4 साल से उसका दवाई चल रही थी, लेकिन दवाई में क्या था, खाली दवा खाने के टाइम पे उसको असर लगता था, बाद में फिर से दर्द चालू हो जाता था। लेकिन इधर आने के बाद पहले ही सेशन में उसको 70% फ़र्क लगा, और अभी दवाई वगैरह सब बंद है, और अभी दूसरे सीजन में और मतलब अच्छा फ़र्क दिख रहा है पहले से। ये पैसे का छोड़ो, यहाँ पे पेन आता है ना, हल्का छोड़ो। हाँ, हल्का रखो, धीरे छोड़ो। पूरी उंगलियों में दर्द आता है। दर्द होता है यहाँ पे, होता है। ओके, ए साइड ज़्यादा है।